सही में मुझे पानी चाहिए। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं। तो आज हिकअप चैलेंज के लिए मुझे बहुत रिक्वेस्ट आता है और उस पर व्यूज़ भी आप लोग बहुत मतलब देते हो। आज भी हम हिकअप चैलेंज करेंगे, मतलब हिचकी चैलेंज। तो जो होता है ना, मतलब तीखा कुछ चाहिए होता है। वैसे तो मैं तीखा बहुत ही खा लेती हूँ और ये जो नमकीन है ना, ये बहुत ज़्यादा तीखा है। आई होप कि इसको खाने के बाद तो अच्छे अच्छे को क्या बोलते हैं कुछ भी तो हम इसको खाते हैं, फिर इसके बाद देखते हैं कितना हिकअप होता है, और रियल वाला। ओके, तो चलिए। बहुत तीखा है। पानी पानी अगर पी लेंगे तो पानी चाहिए यार। आह, नहीं, सही में मुझे पानी चाहिए। थोड़ा सा पानी पी लेता है।